So hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is my another vlogs। आओ आज आम जाऊँ एक हिडन वाटरफॉल रे जहाँ कि नियर बाय सोमनाथपुर पाखे अच्छी जोड़ा कि वाटरफॉल ना है लुगारांगनी। तू चलतु देखी नवा लुगारांगनी वाटरफॉल से गोटे हिडन वाटरफॉल आज तो को यूट्यूबर एक्सप्लोर करना मु फर्स्ट टाइम एक्सप्लोर करने जाऊँगी जहाँ कि ओनली फॉर आपण कहीं आपण तो ऑलरेडी जानी थे मु नुआ नुआ जगह एक्सप्लोर करे आउ ता सहित आपण मानू शेयर करे। चलतु देखी नवा हिडन वाटरफॉल। आ फ्रेंड्स जदि आपण मन चाहते यही जगह बुलायापी तो मोर गोटे सजेसन कि आपण मैंने बहुत केयरफुली जीवे कहीं ये रास्ता सुविधा टोटाली नहीं जहाँ कि आपण मान को जंगल जंगल लेके जावा पड़ो दु तीन टा झरना भी क्रॉस करिया पड़ो। भाई भाई तो ना गछ बहुत दूर चलला पर बर्तमान अधा बाटे जाए पहुँची अच्छी किसी बाट जमती कि 1 किलोमीटर भाया अच्छी आहरी जंगल भितर भितर जावा पड़ो। रास्ता एत भल ना कहीं ये वाटरफॉलटा हिडन वाटरफॉल आज मैं तो यूट्यूबर एक्सप्लोर करना फर्स्ट टाइम मु एक्सप्लोर करने जाऊँगी। सो आउ बेसी कथा मानी चलतु डेस्टिनेशन को फर्स्ट पहुँचवा। आउ फ्रेंड्स आप देख पारे भाई मैंने आमर वाटरफॉल देखिए बहुत एक्साइटेड हो जाइछंदी आउ फुल्ली बवाल करचंदी। तो चलतु देखि नवा वाटरफॉल।
मोर फेवरेट डेस्टिनेशन को आप देख पारे वाटरफॉल जो जगह फाइनाली पहुँच जाइए। सो फ्रेंड्स बर्तमान मु वाटरफॉल जो पत्थर चढ़ी की सेकान जीवी सेकान सब बेस्ट व्यूज मिल आपण सिनेमेटिक शॉट दे दूँ, आप सिनेमेटिक शॉट एंजॉय करूँ। लेट्स स्टार्ट।